Okay, so there are two type of operators. One is primitive, sorry, two types of data type. One is primitive data type, another is reference type, reference data type. Reference data type means which store the reference of that particular variables, but primitive means the value will be stored directly in the memory location. So reference type mein kaun kaun jata hai? Object, array, class, functions, all these are object reference type. Means they are stored somewhere in permanent memory, but number, string and boolean, ye sab primitive data type. And ye bhi bataya tha maine ki in number type it is integer, float, whatever the different type of numbers will include inside the number type. String, whatever you are store inside double quote, single quote or two backtick, it will be considered as string. Boolean means always true and false. If any data return true or false, then it is called boolean. Okay, then object, array, class and function, these are reference data type. Means there, if you store them in a variable, then it is not exactly the same code or the object is stored directly in this variable, but rather than the direct value, we store the memory location of that function, or might be object or might be array, will be stored in the variable. So this is called reference type. Clear? Escape character we have learned. Now array. So basic array type, object, string, number and boolean, it is clear, right? So whenever you store any data like number, then it is automatically type will be number. So yahan pe ek cheez maine bataya tha kal, still I am explaining it. Let's array and object will learn. So array object se pehle, let me give you example of some. Jaise maine ek variable declare kiya, variable name, theek hai, equal to within string I am writing ck. So what is the data type of this variable name? String. Because right in JavaScript we are not, whenever we are declaring a variable or initializing a variable, we are not giving any data type, right? Because it is weakly typed data programming language, right? Same if I'm storing here like 100.34, then it is, what is the data type of this? It is number. No. Okay, if I'm storing true or false, then it is boolean. Boolean. Right. But if I am storing something within true, I am writing true, but within double quote, then it is a string again. If I am writing a number inside double quote, then it is again, it considered as a string. Right. Clear. Okay. So primitive data type, kaun kaun si type aap consider karte hai, ab ye clear ho gaya aapko ki kaun kaun si data number mein jata hai, kaun kaun si string mein jata hai, kaun boolean mein jata hai. Now array and object. What is array? Array is nothing but a combination of, we can store a heterogeneous of or different type of data, different type of data in an array. So what does it mean? For example, I am storing in this array, I am storing only the numbers. And here you can see how to define an array. We can define array. I will explain everything in details later on. What is array? How different type of methods to defining an array? All this stuff I will, and object also. I will explain in details. But this is the basic of array definition, means initializing array. So there is here also, if I'm storing this array to a variable, you can also see there is no data type. All it, we are predefining over here. We are not defining any data type prior to declaration, at the time of declaration, sorry. Right. But array kaise define karte? Always it is the easiest way to defining array is within a square bracket. Remember, array declaration kaise hota hai? A square bracket ke andar apne array declare karte aur iske andar ye now it is an array, but it is an empty array, means it doesn't contain any element. So jaise hum square bracket dala isme, iska matlab ye ek array create ho gaya. Iske andar jab main element dalunga
all elements will be separated by comma, right? So I can store another array inside this array, right? Like you can see, this is a multi-dimensional array, right? ये एक एरे है, इसके अंदर ये दूसरा एरे है, इसके अंदर मैं स्ट्रिंग भी डाल सकता हूं। ऐसे स्ट्रिंग कैसे डालूंगा, ऐसे स्ट्रिंग भी मैं स्टोर कर सकता हूं, कुछ भी स्टोर कर सकता हूं इसमें, राइट? एंड एरे का एलिमेंट कैसे एक्सेस करेंगे, विथ इट्स पोजीशन, राइट? सो मैं आई वांट टू एक्सेस द एलिमेंट ऑफ फर्स्ट एरे, फर्स्ट एलिमेंट ऑफ दिस एरे, देन आई कैन राइट समथिंग लाइक what, like arr or square bracket ke andar uske position, and array ka position always starts from zero. This is called index of this array. Ye array ka index zero se chalu hota hai, and zero, one, two, and third position mein again it is an array, and fourth position mein this is a string, right? So if you want to access any element from the array, then you can just put something like inside square bracket the position, name of the array, then inside the square bracket you can put the position of the element, right? So mujhe suppose ye this access karna hai, then what should I write over here? Can somebody say? Hello? Array of four, right? So 0, 0, 1, 2, 3, and this four index start from. So fifth element's position is four, because index start from zero. Clear? So if I'm console, write the console over here. Clear? So array, what we learn from here is how to declare an array, means within square you can, if you put two square bracket, then it will create an empty array, then you can put multiple elements of different type of data, different data type of element you can store inside an array. You can store an a reference only primitive type also, object and array, like there is reference type also you can store inside an array, and how to access the element of array, right? Then what do we learn? And we also learn that the index starts from zero, and starts from zero, and it is start from zero from the left. Abhi koi doubt hai isme? No sir. Okay. No sir. Okay. So यहाँ पे जैसे मैंने लिखा था CK है, two है, array है, ARR means what does it mean? I am inserting this array inside here, right? It is also an array. This is called array of string. Then it is another variable which is coming from here, age, like 30, right? So one more thing I am mention over here. If I want to access a two-dimensional array, means it is a two-dimensional array. Here is also it is a two-dimensional array. First dimension means it is here, outer array, and inside that array, this is another array. So how can I access this five or seven? How can I access it? So what is the position of this array in the outer array? This is 0, 1, 2, and 3. It is third position. Then how we can access? This is array one of three, or array of three, sorry, right? Then what is its position? Again, 0, 1, 2. So array of three of two. Clear? Is anyone going out there? Yes. No. No, sir. Okay. No, so it is pretty, no, it is pretty clear. So how to operate an array? जैसे एक एक एलिमेंट कैसे हम गेट करते हैं, उसको एक्सेस कर सकते हैं, और टू डायमेंशनल कैसे एक्सेस कर सकते हैं, ये वेरी प्रेटी सिंपल है। बाकी एरे के ऊपर थोड़ा और एरे मैनिपुलेशन का बहुत सारे मेथड्स आता है, प्री डिफाइंड मेथड बाय जावास्क्रिप्ट, आई विल एक्सप्लेन लेटर ऑन। सो इट इज अ सिंपल डिक्लेरेशन ऑफ एरे, यू कैन स्टोर एनी टाइप ऑफ डेटा इन साइड द एरे,
or you can insert primitive data type or reference data type inside this array. Clear? Then object is also a reference type. ये reference type बार बार क्यों बोल रहा हूं मैं बताऊंगा आपको. अभी object क्या है? Object always enclosed within curly braces. Array always enclosed within a square bracket, but object always enclosed within curly braces. It is also called object literal notation. There are different way of defining an object, right? But it is called literal notation of object. So ये literal notation of object में क्या है? ये curly braces के अंदर रखते हैं हम इसको, and इसका value कैसे होता है? की वैल्यू इसका जो एलिमेंट्स कैसे होता है ये ऑब्जेक्ट के अंदर ये एक एक एलिमेंट दिस इज वन एलिमेंट दिस इज अनदर एलिमेंट दिस इज थर्ड एलिमेंट राइट एंड ईच एलिमेंट्स आर सेपरेटेड बाय ए कॉमा जस्ट लाइक एरे एरे आल्सो वी आर सेपरेटिंग आवर एलिमेंट्स विथ कॉमा क्लियर सो यहाँ पे भी कॉमा यूजिंग कॉमा वी कैन सेपरेट ईच एलिमेंट राइट बट हियर द एलिमेंट इज ए की वैल्यू फॉर्मेट But in case of array, it is direct value. But in case of object, it is a key value format. Clear? और object को access कैसे करेंगे? console.obj. console.obj dot key name. What is the name of the key? Name. Then it will be display CK. If you write over here as age, then it will display 30. If you write nationality, then it will display Indian. Right? Clear? If you want to print the object directly, then you can also see, let me show you over here. You can see the object directly inside the console. Right? If you want to access any element inside this object, like name, then it will print as CK. Did you see? Okay. So is it clear? How can we access an object and each element of the object? Yes, sir. Clear? Sir. Okay. This is the basic of object and array. Okay. यहाँ पे एक question है जो मैं detail बताने वाला था, but ये question पूछता हूँ. कोई बता सकता है ये? समझ में यहाँ पे नेम स्टोर किया विथ स्ट्रिंग देन व्हाट इज द डेटा टाइप ऑफ दिस नेम नंबर स्ट्रिंग राइट यस स्ट्रिंग बट इफ आई एम स्टोरिंग आई एम एडिंग दिस टू विथ दिस टू लुक एट दिस जस्ट फॉरगेट अबाउट दिस फॉर नाउ सो मैं क्या कर रहा हूँ ये नेम प्लस टू यहाँ पे एड कर रहा हूँ तो मुझे आउटपुट क्या मिलना चाहिए दिस इज टू एंड नेम में भी टू है तो क्या आउटपुट क्या आएगा 22. Why is 22? दोनों को राइट ये अरिथमेटिक ऑपरेशन नहीं कर रहा है Why it is not doing arithmetic operation? Because arithmetic operation is always performed between two numbers. Two types of numbers. If two operands are number type, then we can do the arithmetic operation. Otherwise, we can't. Right? But ये क्या है कि ये suppose मैं यहाँ पे star कर दूँगा, तो क्या करेगा ये? Star is also an arithmetic operator, right? But what it will return? It will return error. No. But ये क्या किया? अभी star में मैं star print किया, तो क्या किया? Implicitly इसको ये number में convert कर लिया. रिमेंबर ये क्या किया स्टार को सॉरी टू को ये नंबर में इम्प्लिसिटली इसको दिस इज कॉल्ड इम्प्लिसिट टाइप कास्टिंग आप लोगों ने पढ़ा होगा सो टाइप कास्टिंग क्या है व्हेनेवर यू योर जावास्क्रिप्ट कन्वर्ट और चेंज द टाइप फ्रॉम वन डेटा टाइप टू अनदर डेटा टाइप चेंज द डेटा टाइप फ्रॉम वन टू अनदर देन इट इज कॉल्ड टाइप कास्टिंग सो इन हाई लेवल लैंग्वेज देयर आर डिफरेंट वे टू perform the typecasting operation, right? But here JavaScript do it internally. But जब मैं plus करता हूँ, ये question बहुत time पूछते हैं. But यहाँ पे जब plus करता हूँ, ये क्या करता है? ये implicitly convert नहीं करता. Remember,
बट ये कॉन्कैटिनेशन ऑपरेशन कर देता है, क्लियर। बट सपोज मैं यहाँ पे स्टार करता हूँ, रिमेम्बर, एंड यहाँ पे एक्चुअल स्ट्रिंग रखता हूँ, ये नंबर नहीं है, ये एक्चुअल स्ट्रिंग जैसे सीके, देन ये क्या करेगा, तो सीके के साथ दो टू कैसे परफॉर्म करेगा, तो एन एन आता है, इसका मतलब ये नॉट ए नंबर, व्हिच इज नॉट ए नंबर, गाइज प्लीज म्यूट योर माइक प्लीज। ओके क्लियर सविल भागवत, कैन यू प्लीज म्यूट योर माइक। ओके ओके अनदर थिंग, हाँ जैसे मैंने ये सीके, आई एम स्टोरिंग यर सीके राइट, सो सीके इज नॉट ए नंबर, and JavaScript also unable to convert it to number implicitly, implicit typecasting यहाँ पे नहीं हो पा रहा है, तो मैं string के साथ जब multiplication operation करने जाता हूँ with two, because this is one string, this two is a number, then this arithmetic operation is a absurd operation, means गलत operation, तो वहाँ पे क्या output आता है, n a n, what does it mean, not a number, okay। सो बहुत टाइम में आप जब एरिथमेटिक ऑपरेशन करने जाओगे तब आप डेटा टाइप का प्रॉब्लम होगा तो ये एनएन ऑपरेशन आएगा, एरिथमेटिक ऑपरेशन के बाद ये एनएन ऑपरेशन कब आता है, जब कोई नंबर नहीं है बट यू आर ट्राइंग टू परफॉर्म ए एरिथमेटिक ऑपरेशन राइट। बट इसको मैं सपोज टू कर दिया और यहाँ पे डिविजन कर दूंगा तो क्या करेगा ये, तो ये वन आता है आउटपुट, क्यों, क्योंकि arithmetic, in arithmetic operation if you are storing a number inside a string then it implicitly converted it to number right, is it clear? Yes sir. इसमें भी काम करता है, क्लियर। सो यहाँ पे क्या होता है, इफ समबडी आस्क यू व्हाट हैपेंड ओवर हियर, बिकॉज आई एम स्टोरिंग इट इज टू एज ए नंबर एज ए स्ट्रिंग, बट स्टिल हाउ एरिथमेटिक ऑपरेशन इज परफॉर्म, ना ये ऐसे एरिथमेटिक ऑपरेशन परफॉर्म नहीं होता है, ये क्या करता है, जावास्क्रिप्ट हैज दैट मच इंटेलिजेंस टू कन्वर्ट द नंबर टू नंबर कन्वर्ट द स्ट्रिंग टू नंबर इम्प्लिसिटली, दिस इम्प्लिसिट टाइप कास्टिंग राइट। तो सपोज आपको ऐसा कुछ है बट इसको जैसे बट ये जब प्लस करते तब ये इम्प्लिसिट टाइपकास्टिंग नहीं करता, क्योंकि जावास्क्रिप्ट को ये भी पता है कि प्लस कंकैटिनेशन ऑपरेशन के लिए यूज होता है तो वो कंकैटिनेट कर देता है राइट। बट तुमको प्लस करना है बट इसको नंबर में कन्वर्ट इम्प्लिसिटली नहीं एक्सप्लिसिटली टाइपकास्टिंग करना है, देन यू कैन गो विद दिस स्टार पार्स इंटीजर, this is a predefined math operator, math function, this is a predefined function or built-in function by JavaScript which is converting your string, try to convert your string to number, integer, parse integer and parse float, aise bahut sare methods hai predefined, to suppose aap string ka number karna chahte ho then you can use parse int, capital I n t, then you can see what is the output over here, 4 right, बिकॉज यहाँ पे प्लस कंकैटिनेशन ऑपरेशन हो रहा था बिकॉज इट वॉज ए नंबर, इट वॉज ए स्ट्रिंग, बट इफ यू वॉन्ट टू कन्वर्ट दिस स्ट्रिंग टू नंबर फोर्सफुली व्हिच इज कॉल्ड एक्सप्लिसिट टाइप कास्टिंग, एक्सप्लिसिट टाइप कास्टिंग, देन यू कैन यूज इंटीजर राइट। अब सपोज मैं यहाँ पे टू रखा है जो इंटीजर, देन ऑल्सो इट विल वर्क प्रॉपरली, इट विल नॉट थ्रो एन एरर,
बिकॉज ये ऑलरेडी नंबर है, उसको भी फिर से नंबर करोगे तो कोई एरर नहीं दिखाएगा, वो नंबर को भी नंबर कन्वर्ट कर सकता है, बट एज ए स्ट्रिंग को भी नंबर कन्वर्ट कर सकता है. बट इफ यू वॉन्ट टू ट्राई एक्चुअल स्ट्रिंग लाइक सी के टू पार्स इंटीजर, देन वॉट विल हैपन, अगेन एन एन, बिकॉज इट इज यू कैनॉट कन्वर्ट दिस स्ट्रिंग टू ए नंबर आइदर इम्प्लिसिटली और एक्सप्लिसिटली. क्लियर? सो इसमें किसी को कोई डाउट है? एरिथमेटिक ऑपरेशन में टाइप कास्टिंग क्लियर हो गया आपको? ये बहुत सारे जगह में आपको फेस होगा जब अब तुम कहीं पे एरिथमेटिक ऑपरेशन कर रहे हो और आपको प्रीवियस एग्जीक्यूशन के बाद आपको सपोज मिल रहा है एक स्ट्रिंग, उसको कन्वर्ट करना पड़ता है नंबर में, तो आपको ये एक्सप्लिसिट टाइप कास्टिंग करना पड़ेगा, पार्स इंटीजर या पार्स फ्लोट में कन्वर्ट करके करना पड़ेगा, राइट? बट ऐसे ट्रिकी क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं, जब प्लस जो एडिशन ऑपरेशन कर रहे हो विथ टू एज ए स्ट्रिंग, देन इट इज इट वर्क्स एज ए कॉन्कैटिनेशन ऑपरेटर, बट इफ यू वांट टू मेक अदर मल्टीप्ल अदर एरिथमेटिक ऑपरेशन लाइक मल्टीप्लीकेशन, डिविजन, मॉडुलस, ये सब ऑपरेशन कर रहे हैं एट दैट टाइम इम्प्लिसिटली, if it is a number, only number enclosed with the double code or single code, then it is easily implicitly converted to number. Is it clear? ये थोड़ा tricky part, मतलब ये बहुत सारे जगह में confusion create करता है program के अंदर. That's why I'm explaining. और भी बहुत सारे detail में हम करेंगे आगे, so don't worry about it. अभी तक जितना बताया वो clear है? Yes, sir. फंक्शन इज नथिंग बट ए सेट ऑफ स्टेटमेंट दैट परफॉर्म ए टास्क. अभी हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे कुछ भी लिखते हैं तो यहीं पे लिख रहे हैं, वी आर राइटिंग इन साइड द कोड एंड we execute it, but हमको ऐसे भी जरूरत पड़ सकता है in future, might be it is necessity that हम एक ही बार कोई bunch of code को define करे and उसको कुछ नाम दे दे and we can call it wherever it is required. ऐसा हो सकता है कि नहीं हो सकता है? मैं एक bunch of code बनाया, उसको एक नाम दे के store कर दिया कहीं पे और उसको जब जरूरत पड़े मैं कोई भी programming के अंदर call कर सकता हूँ. So for that reason JavaScript or any programming language has a facility which is called a creating a function, means it performs some function. Function मतलब कुछ काम करता है. A bunch of statement, a set of statement और a bunch of code that perform a task. वो collaboratively कुछ task perform करता है क्योंकि वो number of instruction or statement inside that block, that function, right? It may take some input and return some output. इसमें क्या कि इसके अंदर कुछ इनपुट डालेंगे तो कुछ आउटपुट वो एग्जीक्यूट करने के बाद कुछ आउटपुट भी प्रोवाइड कर सकता है, राइट? बट मे टेक, ऑलवेज नॉट, इट इज नॉट टेकिंग इनपुट और ऑलवेज इट इज नॉट रिटर्निंग एनी वैल्यू, राइट? तो ये कैसे मैं बता रहा हूं, तो फंक्शन कोई पूछता है तो व्हाट इज फंक्शन, सो इट इज प्रीटी क्लियर. फंक्शन इज ए बंच ऑफ कोड, इसका ऑब्जेक्टिव आपको पता चल गया कि फंक्शन क्यों यूज करते हैं, राइट? तो हम देखते हैं यहाँ पे फंक्शन क्या है. तो फंक्शन क्या है, जैसे मैंने इसको बोलते हैं फंक्शन एज ए स्टेटमेंट, ठीक है? तो दिस इज कॉल्ड फंक्शन एज ए स्टेटमेंट एंड फंक्शन एज ए एक्सप्रेशन, लेटर ऑन आई विल एक्सप्लेन. तो ये फंक्शन डिक्लेयर और डिफाइन करने का तरीका है. व्हाट इज द वे, नाउ यू कैन राइट ए कीवर्ड फंक्शन, देन एड is the name of the function, then within the parenthesis we can pass the parameter which is usually the way to set the input, send the input through this parameter, right? Ye parameter kya karta, which is always used to take input, okay? And the return statement over here is always used to return some output. Wo input jo diya fir uske andar jo bhi logic likha tha, it will just perform that logic or statement, execute the statement with the input you have provided, then it will return some output simply, right? But it is not always mandatory that any function will return an output. It might not return anything, it is just perform some operation, right? And also it is not always required to put the parameter over here, okay? Is it clear?
So this is called function declaration or function definition. Okay, then how can we call the function? हम ये एक ब्लॉक बना दिया, जैसे मैंने बोला कि we can create a bunch of code and name it. So जैसे function declare करते हैं, a function, array, object, these are reference type object. It will be stored somewhere else in the memory permanently. So आप कभी भी इसको call कर सकते हैं. Look at it. मैं इसको call कर रहा हूँ. तो this is called function calling. This is called function declaration. Highlight दिख रहा है मेरा? Function declaration or function definition भी बोलते हैं इसको, right? This is called function. I am defining this function over here. I am calling this function. मैंने जैसे बताया था आपको, एक bunch बनाया और उसको एक नाम दे दिया add, और उसके नाम से मैं इसको call कर सकता हूँ. जैसे तुम्हारा नाम एक है और उसको मैं एक नाम देके बुलाऊंगा, right? तो मैंने इसको call कर रहा हूँ with the name. अभी यहाँ पे दो चीज है, ये जो पैरामीटर है यहाँ पे कुछ दो, एक ए बी लिखा हुआ है, यहाँ पे थ्री एंड फोर लिखा हुआ है. सो इसको बोलते हैं पैरामीटर्स, इसको बोलते हैं यस पैरामीटर्स, और फॉर्मल पैरामीटर कभी कभी बोलते हैं, और इसको बोलते हैं आर्गुमेंट, और कभी कभी लोग कुछ ये भी बोलते हैं, इट इज एक्चुअल पैरामीटर, इट इज फॉर्मल पैरामीटर. जो ए बी है इसको फॉर्मल पैरामीटर बोलते हैं, बिकॉज वी कैन नेम इट एनीथिंग लाइक डी और एफ और एनीथिंग, नेम और गेम कुछ भी डाल सकते हैं ए बी की प्लेस में, बिकॉज इट इज फॉर्मल, राइट? बट इट इज एक्चुअल वैल्यू यू आर पासिंग ओवर हियर. क्लियर? यस. सीके भाई, इसमें कहीं पर लिमिट होती है क्या? नो, पैरामीटर्स का कोई लिमिट नहीं है. देयर इज नो लिमिट टू प्रोवाइड द पैरामीटर्स. ओके ओके सीके भाई. क्लियर? सो मैंने अभी यहाँ पे रिजल्ट रिटर्न कर रहा हूँ, मुझे रिटर्न नहीं करना है, यहाँ पे कंसोल प्रिंट कर देने का, फॉर एग्जांपल उसके रिजल्ट को, तो भी हो सकता है. इट इज नॉट ऑलवेज नेसेसरी दैट वी शुड रिटर्न सम वैल्यू ऑलवेज, राइट? मैं रिजल्ट यहाँ पे प्रिंट भी कर सकता हूँ, आई एम नॉट रिटर्निंग एनीथिंग. ओके, और ऐसे भी कर सकता हूँ, मुझे पैरामीटर पास भी नहीं करना है मेरे को, यहाँ हार्ड कोडेड कर सकता हूँ. दिस इज समटाइम्स कॉल्ड, यहाँ पे करता हूँ थ्री एंड फोर, ठीक है? तो मुझे कोई पैरामीटर पास नहीं करना है, बट स्टिल इट विल सेवन, आउटपुट इज ऑलवेज सेवन. दिस इज मोस्ट ऑफ द टाइम दिस इज कॉल्ड प्योर फंक्शन, मींस कुछ भी हम पास करें, कुछ भी करें, इसका आउटपुट हमेशा सेम परफॉर्म द सेम ऑपरेशन, बट पैरामीटराइज करेंगे तो भी सेम लॉजिक परफॉर्म करेगा, वो प्योर फंक्शन बोलते हैं उसको. तो मैं यहाँ पे ये कन्वे करना चाहता हूँ, ऑलवेज इट इज नॉट रिक्वायर्ड टू सेंड पैरामीटर, it should not be a parameterized function, or it is not always required that it will return something. Clear? The function kisko bolte hai, function define kaise karte hai, usko calling kaise karte hai, is it clear? Yes sir. Yes sir. Koi doubt hai to turant pooch lena, because these are basics again. अभी तो कोई डाउट है किसी को? नहीं. अभी रिटर्न स्टेटमेंट के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ. व्हाट इज रिटर्न? ये जो रिटर्न स्टेटमेंट है ना, रिटर्न, इसका एक स्पेशलाइजेशन है. व्हाट डज इट मीन? जब ये फंक्शन एग्जीक्यूशन हो रहा है, इसके अंदर कुछ बंच ऑफ कोड लिखा हुआ है, राइट? एम आई ऑडिबल गाइस? यस सर. इसके अंदर कुछ स्टेटमेंट्स लिखा हुआ है, राइट? तो ये जब फंक्शन कॉल करूंगा, तो ये कर्ली ब्रेसेस के अंदर, ये कर्ली ब्रेसेस के अंदर की एरिया को क्या बोलते हैं? फंक्शन बॉडी. ये पैरामीटर्स बोलते हैं, इसको फंक्शन बॉडी बोलते हैं, इसका फंक्शन नेम बोलते हैं, जो एड लिखा हुआ है. फंक्शन कीवर्ड्स इज यूज टू डिक्लेयर और डिफाइन ए फंक्शन, राइट? सो ये फंक्शन की जो बॉडी है, इसके अंदर कुछ स्टेटमेंट लिखा हुआ है. बट ये रिटर्न स्टेटमेंट का कुछ स्पेशलाइजेशन है. व्हाट डज इट मीन? ये रिटर्न स्टेटमेंट जहां पे एग्जीक्यूट होगा ना, उसके बाद की जितना भी स्टेटमेंट वो एग्जीक्यूट होगा ही नहीं, राइट? जैसे मैं यहाँ पे इसको कमेंट कर देता हूं, तो आपका ये अलर्ट पॉपअप होगा. देखो, लेट मी कॉल इट. ये कॉल नहीं करूंगा तो एग्जीक्यूट नहीं होगा, राइट? अब मैं इसको रन करूंगा, ऐसा सेव कर दिया, और इसको रन करने जाऊंगा तो इट विल नॉट शो एनीथिंग.
बिकॉज फंक्शन डिफाइन करने से नहीं चलता, उसको कॉल करना पड़ता है, राइट? सो एड 3, 4 देखो अलर्ट एग्जीक्यूट हुआ जिसमें थैंक्स लिखा हुआ है, बट सपोज ये रिटर्न स्टेटमेंट यहां पे रखा तो ये अलर्ट एग्जीक्यूट होगा ही नहीं, देखो अलर्ट, बिकॉज कंट्रोल इसके आगे नहीं जाएगा, और एडिटर इतना स्मार्ट है कि ये ग्रे दिखा रहा है, अलर्ट देखो ग्रे दिखा रहा है, व्हाट डज इट मीन, मी जावास्क्रिप्ट इंजन इज नॉट गोइंग टू एग्जीक्यूट दिस, क्लियर? इसमें कोई डाउट है? नो सर। नो सर। अभी अभी मैं सपोज इसमें ये फंक्शन डिफाइन किया, सो यू कैन सी इट एक्सपेक्ट टू पैरामीटर्स, बट इफ आई एम नॉट पासिंग एनी पैरामीटर देन व्हाट हैपन, क्या होगा? अलर्ट मैसेज आएगा, थैंक्स। अलर्ट तो नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे तो मैं रिटर्न रखा हूँ, तो ये रिटर्न के आगे तो एग्जीक्यूट करने नहीं देगा, जैसे रिटर्न स्टेटमेंट मिलेगा ना इसके आगे मैं कुछ भी लिख डालू इट इज नॉट गोइंग टू परफॉर्म, रिमेम्बर, राइट? रिटर्न स्टेटमेंट के आगे कोई भी स्टेटमेंट एग्जीक्यूट नहीं होगा फंक्शन बॉडी के अंदर, रिमेम्बर, राइट? बट मैं यहाँ पे कुछ पास नहीं किया तो ये ऑपरेशन हो रहा है कि नहीं हो रहा है? यहाँ पर नहीं हो रहा ऑपरेशन, नहीं हो रहा है, ऐसा नहीं कि नहीं हो रहा है, आई एम जस्ट प्रिंटिंग यू अनडिफाइंड सर, यस। इसमें क्या होता है, इसको मैं प्रिंट करता हूँ, अभी ये क्या करे, जब जैसे ये फंक्शन कॉल करूंगा ना तो ये कुछ वैल्यू यहाँ से रिटर्न करता है, तो मैं यहाँ पे एक्सेस कर सकता हूँ, ये जब एग्जीक्यूट होगा ना एड और कर्ली ब्रेसेस, देन ये कुछ रिटर्न करता है जो कंसोल के अंदर प्रिंट होगा, अभी मैं रिटर्न नहीं रखूंगा तो मुझे कुछ नहीं मिलने वाला है, रिमेम्बर, अभी मैं रिटर्न कर रहा हूँ यहाँ से रिजल्ट, अभी रिजल्ट में क्या है हम कंसोल के अंदर प्रिंट करके देखते क्या है, एन ए एन, वाई एन एन, बिकॉज ए एंड बी का वैल्यू अभी क्या है अनडिफाइंड, सो अनडिफाइंड प्लस अनडिफाइंड ऑफकोर्स इट इज एन एरिथमेटिक ऑपरेशन, सो एरिथमेटिक ऑपरेशन में कोई नॉन नंबर टाइप ऑफ डेटा टाइप होगा तो ये एन एन प्रिंट करता है, इज इट क्लियर? अभी सर इट इज क्लियर, अभी कंसोल में आपको ए बी प्रिंट करके दिखाता हूँ, इट इज प्योरली बेसिक और कुछ भी नहीं है, कॉमा बी, इसमें दोनों के दोनों ए बी क्या है वैल्यू या कंसोल में दिखाता हूँ, अनडिफाइंड एंड अनडिफाइंड, तो अनडिफाइंड प्लस अनडिफाइंड इज ऑलवेज अनडिफाइंड होना चाहिए बट नॉट अनडिफाइंड, बिकॉज यहाँ पे एरिथमेटिक ऑपरेशन हो रहा है, एरिथमेटिक कोई भी एब्सर्ड ऑपरेशन, एब्सर्ड मतलब अजीब ऑपरेशन, एब्सर्ड का मतलब अजीब, एब्सर्ड ऑपरेशन तू कर रहा है कोई भी एरिथमेटिक ऑपरेशन के साथ कर रहे हो, देन इट विल रिटर्न इन एन ए एन नॉट ए नंबर, क्लियर? तो ये बेसिक देखो, जैसे मैं पास नहीं किया तो बाय डिफॉल्ट उसका वैल्यू कोई भी, ये इट इज नथिंग बट एन वेरिएबल, राइट? सो ये वेरिएबल बाय डिफॉल्ट कोई वैल्यू नहीं है तो उसका वैल्यू इसका इसके अंदर क्या है अनडिफाइंड, तो अनडिफाइंड कैसे एरिथमेटिक ऑपरेशन किया तो रिजल्ट में एन एन आ गया, और एन एन यहां से रिटर्न किया मैंने यहां पर प्रिंट किया, इज इट क्लियर? यस यस सर। अभी अनडिफाइंड नल, ये एक स्पेशल टाइप ऑफ डेटा टाइप, ये एन एन आपको पता चल गया, बहुत क्लियर हो गए इसमें, राइट? अभी अनडिफाइंड एंड नल क्या है, पहले मैं यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता हूँ, ये स्पेशल वैल्यू है, फिर ये टाइप ऑफ देखेंगे तो आज कंक्लूड हो जाएगा, ठीक है? सो रिटर्न स्टेटमेंट क्लियर है, अभी अनडिफाइंड नल एंड एन एन इसके बीच डिफरेंस क्या है, राइट? सो एन एन क्या है, सब क्लियर हो गया? So NN is always written whenever you are performing an absurd operation of arithmetic operations. At that time, it will return NN. Means गलत operation arithmetic operation के साथ करने जाएंगे तो NN return करता है. Clear? उसका data type NN का data type क्या है वो मैं दिखाऊंगा नीचे. ये बहुत ध्यान से याद रखने का. अभी अनडिफाइंड क्या है, अनडिफाइंड इज नथिंग बट व्हेनेवर यू आर डिक्लेयर ए वेरिएबल और डिफाइन ए वेरिएबल एंड यू आर नॉट इनिशियलाइजिंग एनी वैल्यू टू इट देन एट दैट टाइम बाय डिफॉल्ट वैल्यू इज अनडिफाइंड, क्लियर? कोई वेरिएबल तुम डिक्लेयर कर रहे हो
देन वी आर नॉट इनिशियलाइजिंग एनी वैल्यू और कोई वैल्यू उसको असाइन नहीं कर रहे हो एट दैट टाइम डिफॉल्ट वैल्यू ऑफ दैट वेरिएबल इज अनडिफाइंड क्लियर बट नल क्या है सपोज यू हैव अ वेरिएबल एंड यू हैव इनिशियलाइजिंग सम वैल्यू टू दैट वेरिएबल बट यू वॉन्ट टू क्लियर दैट वैल्यू सो यू कैन नॉट असाइन अनडिफाइंड टू इट अगेन बट हाउ टू क्लियर दैट वैल्यू उसका वैल्यू कुछ नहीं रखने का इसका मतलब ये है कोई किसी में सपोज नेम इक्वल टू सीके है बट यू वॉन्ट टू क्लियर दैट वैल्यू सीके उसमें नहीं होना चाहिए एकदम एम्प्टी होना चाहिए देन यू शुड असाइन नल टू दैट वेरिएबल इफ यू वॉन्ट टू क्लियर और रिसेट एनी वेरिएबल देन यू शुड यूज नल क्लियर अनडिफाइंड नल के बीच डिफरेंस पता चला सीके भाई ये ऑलवेज वेरिएबल्स के ऊपर ही वर्क करेगा किसी के ऊपर भी कर सकते किसी देखो आपने जैसे मैंने बता रहा हूँ यहाँ पे ये क्लियर कर देता हूँ आपको जैसे लेट एक नेम डिसाइन किया या fn डिसाइन डिक्लेयर किया मैंने राइट ये डिक्लेरेशन है सिंपल एंड fn इक्वल टू मैं फंक्शन रख सकता हूँ इसमें क्लियर कोई भी फंक्शन रख सकता हूँ मैं यहाँ पे है ना तो इसके अंदर ये वेरिएबल में मैं फंक्शन स्टोर कर सकता हूँ ये वेरिएबल के अंदर एरे स्टोर कर सकता हूँ ऑब्जेक्ट स्टोर कर सकता हूँ कुछ भी स्टोर कर सकता हूँ क्लियर बट अभी इसमें एफ एन इक्वल टू क्या है अभी मैं कंसोल करूंगा कंसोल डॉट लॉग देन व्हाट इज इनसाइड द एफ एन क्या होगा देख लेते क्या है फंक्शन होगा दिख रहा है एम्प्टी फंक्शन दिख रहा है आपको ऐसा इसके अंदर कंसोल डॉट लॉग लिख देता हूं मैं कुछ भी सीके ऑलवेज आई एम राइटिंग सीके बिकॉज आई लव मी डिड यू सी वो वेरिएबल में क्या स्टोर हो गया फंक्शन स्टोर हो गया राइट बट इसको मुझे क्लियर करना है तो कैसे करूंगा एफ एन इक्वल टू नल मतलब ये वेरिएबल में ही होता है जो अपने असाइनमेंट किस में करते हैं कोई भी कुछ भी चीज स्टोर करते कहां पे कोई वेरिएबल के अंदर राइट बट कुछ स्टेटमेंट कुछ फंक्शन जो ऐसा है नेम फंक्शन जैसे फंक्शन बताया मैंने ये एक स्पेशल काइंड ऑफ ये कोई वेरिएबल में भी स्टोर कर सकते बट उसको नेम देके भी कहीं पे परमानेंटली स्टोर कर सकते उसको नेम्ड फंक्शन बोलते हैं और डिफरेंट टाइप ऑफ फंक्शन में बताऊंगा लेटर ऑन राइट तो मैं इसको नल कर दिया अभी मैं इसको कंसोल डॉट लॉग प्रिंट करूंगा तो क्या प्रिंट होगा नल देखा ऊपर फंक्शन प्रिंट हो रहा है लेटर ऑन यू कैन सी नल तो जब भी किसी में आपको रीसेट करना है वो वेरिएबल को एम्प्टी करना है तो नल ही यूज करना अनडिफाइंड यूज मत करना अनडिफाइंड का मतलब ही अलग है वो मत करना कभी भी वो नल अनडिफाइंड यूज नहीं करते उसको क्लियर करने के लिए हम नल यूज करते हैं सो व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन अनडिफाइंड नल एंड एनएन अनडिफाइंड is used always whenever you declare a variable but you are not assigning any value to that at that time default value will be undefined null kya hai whenever you want to clear a variable clear the value of a variable and remember the value might be a function might be an array might be an object might be a simple primitive value whether it is boolean number or string you can clear it by null clear and what is nn Whenever you are performing any abstract operation, abstract arithmetic operation means you are try to perform an arithmetic operation with a without a number means without two operand which is not a number, any one of them is not a number. Then at that time it will return NaN. So is it clear? ये डेफिनेशन जो मैं वीडियो में बोला ये आप सपोज ये आप सुनो और लिख लो कोई पूछेगा व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन देन ये जितना मैंने बताया यू शुड एक्सप्लेन दिस टू क्लाइंट टू इंटरव्यूअर इज इट क्लियर यस सर इट सीम्स लाइक एवरीबॉडी अंडरस्टैंड एवरीथिंग और दे डोंट अंडरस्टैंड एनीथिंग क्योंकि डाउट कुछ नहीं आ रहा है ऐसे कैसे हो सकता है समझ जाते हो ना ओके नाउ डेटा टाइप हम वेरीफाई करते हैं डिफरेंट टाइप ऑफ डेटा टाइप मैंने बताया था आपको कि क्या है
सो कौन कौन सी डेटा पहले यहाँ पे रखा मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये ऊपर की एरिया में कुछ डेटा डिफाइन किया मैंने, तो एक फंक्शन डिफाइन किया गेट मैसेज करके, ऑल्सो आई एम डिफाइन एरे, डिक्लेयर एन एरे एंड इनिशियलाइजिंग इट्स टू एन एआरआर वेरिएबल, ऑल्सो एन ऑब्जेक्ट इज इनिशियलाइज हियर, एंड एज करके एक वेरिएबल लिया जिसमें 30 असाइन किया, माई नेम इक्वल टू सी के, राइट। सो वट इज द डेटा टाइप ऑफ द ऑल टाइप ऑफ वेरिएबल, बिकॉज यहाँ पे कुछ भी देखोगे आप, आपको क्या मिलेगा, ये हर एक चीज एक वेरिएबल में स्टोर हुआ है, बट ये जो है फंक्शन इट इज स्टोर इन मेमोरी समवेयर एल्स व्हिच इज कॉल्ड हीप मेमोरी, आई विल एक्सप्लेन लेटर ऑन, परमानेंट मेमोरी में स्टोर होता है, राइट ये जो नेम्ड फंक्शन होता है। तो ये सब की डेटा टाइप क्या है, ये जितना भी वेरिएबल देखा आपने यहाँ पे ARR हो या ये गेट मैसेज इज ऑल्सो नेम, ARR इज ऑल्सो वेरिएबल, इट इज ऑल्सो OBJ इज ऑल्सो वेरिएबल, एज इज ऑल्सो वेरिएबल, माई नेम इज ऑल्सो वेरिएबल, सो ये सब की डेटा टाइप क्या है, और कुछ स्पेशल टाइप ऑफ चीज है जो उसका डेटा टाइप क्या हम देखेंगे। ओके क्लियर। सो पहले देखते हैं अपने टाइप ऑफ अनडिफाइंड क्या है, टाइप ऑफ अनडिफाइंड, ये टाइप ऑफ ऑपरेटर क्या डिफाइन करता है, व्हाई इट इज यूज्ड, इट इज आल्सो एन ऑपरेटर, राइट। सो व्हाट इज द आउटपुट ऑफ टाइप ऑफ अनडिफाइंड, सो अनडिफाइंड जो एक वैल्यू है उसका डेटा टाइप क्या है, टाइप ऑफ ऑलवेज क्या रिटर्न करता है, पर्टिकुलर वेरिएबल का और कोई भी जिसको ना पा, कोई भी वैल्यू है उसका डेटा टाइप डिफाइन करता है, तो अनडिफाइंड का डेटा टाइप क्या है। So let's see the output of all these things. So is it visible clearly, guys? So undefined yes. data type, undefined yes. here. Remember, कोई भी पूछेगा, what is the data type of undefined? It is undefined. Okay. What is the data type of null? It is object. Object type data type होता है, right? Undefined का कोई data type नहीं होता, ये एक special type of data type which is called undefined. सो अनडिफाइंड का कोई भी डेटा टाइप अपने डिफाइन करेंगे तो अनडिफाइंड होगा। जैसे मैंने और एक एग्जांपल दे रहा हूँ, यहाँ पे लेट कोई भी वेरिएबल एबीसी ले लिया और उसको कुछ असाइन नहीं कर रहा हूँ तो उसका डेटा टाइप क्या होगा, अनडिफाइंड होगा, बिकॉज उसमें उसका वैल्यू क्या है, अनडिफाइंड है, तो उसका अनडिफाइंड वैल्यू है तो उसका डेटा टाइप क्या होगा, अनडिफाइंड ही होगा। क्लियर। और नल का डेटा टाइप क्या है, ऑब्जेक्ट। देखो डेटा टाइप याद करो क्या क्या मैंने बताया था, नंबर स्ट्रिंग बुलियन तीन चीज, इसके अलावा फंक्शन बताया था, ऑब्जेक्ट बताया था, एरे बताया था, राइट। तो ये सब का डेटा टाइप हमको जानना है और इसके अलावा भी बहुत सारे मैं बताऊंगा। अभी एनएन का डेटा टाइप क्या है, कोई बता सकता है, नंबर सर, नॉट ए नंबर, तो नंबर नॉट डेटा टाइप, ये नॉट ए नंबर है, इसका फुल फॉर्म क्या है, नॉट ए नंबर, सो व्हाट इज नंबर, इसका डेटा टाइप नंबर है, क्लियर। अभी ये फंक्शन गेट ए, गेट नेम नहीं, गेट ए मैसेज। अब गेट ए मैसेज एक रखा मैंने यहाँ पर, उसका डेटा टाइप क्या है, फंक्शन, बट इट इज ऑल्सो एन ऑब्जेक्ट, नो नो नॉट अनडिफाइंड, फंक्शन का डेटा टाइप, ये जो फंक्शन है ना उसका डेटा टाइप क्या है, ये बताएगा, इट इज ए फंक्शन, क्लियर, यस सर। फंक्शन का डेटा टाइप फंक्शन ही होता है, टाइप ऑफ ऑपरेटर के थ्रू चेक करते हैं तो फंक्शन दिखाता है, बट कुछ केस में ऑब्जेक्ट भी दिखाता है, बट फिलहाल इतना याद रखो फंक्शन का डेटा टाइप फंक्शन है। वन लेट सी वन थिंग, इफ आई वांट टू स्टोर अ फंक्शन in an variable abc function name, right, then what is the output of abc, let's see, this is also a function, right, okay, so what is the output of array, or what is the type of array, array ka type kya hai, collection of objects, yes, this is also an object, एरे का टाइप भी ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट का टाइप तो ऑफकोर्स ऑब्जेक्ट ही होगा, बिकॉज ऑब्जेक्ट एंड एरे आर टू डिफरेंट डेटा टाइप, बट उसका टाइप ऑफ में चेक करें तो एरे इज ऑल्सो एन ऑब्जेक्ट,
एरे का डेटा टाइप एरे नहीं है, उसका डेटा टाइप भी ऑब्जेक्ट ही है, ये रिमेम्बर याद रखना ही है, ये पूछते हैं बहुत टाइम पे। व्हाट इज द डेटा टाइप ऑफ एज, एज में 30 रखा तो उसका डेटा टाइप क्या होगा, नंबर। ओके, व्हाट इज द डेटा टाइप ऑफ नेम, इसमें स्ट्रिंग स्टोर किया, डेटा टाइप स्ट्रिंग। अभी मैं यहाँ पे सपोज लिखता हूँ टू, सर व्हाई इज नेम इज स्ट्राइक आउट, सॉरी ये नेम क्या होता है, ये जो स्ट्राइक आउट क्यों होता है, क्योंकि ये नेम यूज नहीं करना चाहिए, हमेशा डेप्रिकेटेड कर देता है। ये नेम है ना बहुत कॉमनली यूज और बहुत सारे जगह में यूज होता है, तो ये मना करता है कि ऐसे मत यूज करो। ये ग्लोबल मेमोरी में कहीं पे बहुत सारे जगह में नेम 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 बहुत स्टोर हो गया, इसलिए ये नेम यूज नहीं करना चाहिए। डेप्रिकेटेड लिख रहा है ना टाइप स्क्रिप्ट के अंदर ही लिख रहा है, डेप्रिकेटेड है, बट हम नॉर्मल जावास्क्रिप्ट यूज करते तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ठीक है, सो व्हाट इज डेटा टाइप ऑफ नेम, स्ट्रिंग। देखो यहाँ पे नंबर पास किया मैंने स्ट्रिंग के अंदर, बट स्टिल डेटा टाइप इज स्ट्रिंग, राइट। बट जो एरिथमेटिक ऑपरेशन करता हूँ, मल्टीप्लीकेशन डिवीजन और कोई टू द पावर, देन इट इज इम्प्लिसिटली कन्वर्टेड टू नंबर, बट एक्चुअली इसका डेटा टाइप तो स्ट्रिंग ही है, क्लियर, जैसे मैंने बताया था पहले, क्लियर। अभी टाइप ऑफ ये कंडीशन है, कंपैरिजन ऑपरेटर। अभी मैं माय नेम इक्वल टू दिस, तो उसका डेटा टाइप क्या होगा, कंपैरिजन ऑपरेटर ऑलवेज रिटर्न ट्रू और फॉल्स, तो उसका डेटा टाइप क्या होगा, बुलियन, क्लियर। सो सबके डेटा टाइप आप देख लिए, जितने आपने ऊपर सीख के आए थे, वट एवर वी लर्न लाइक ऑब्जेक्ट एरे स्ट्रिंग कुछ भी फंक्शन, सबका अनडिफाइंड नल एन एन, सबका हम डेटा टाइप क्लियर हो गए। इसमें कोई डाउट है किसी को? नो, क्लियर, डाउट है या नहीं है? क्लियर ना, जब हम टाइप ऑफ पता करते हैं तो पहले हम राउंड ब्रैकेट के अंदर लिखते थे वेरिएबल का नेम, नहीं नहीं वो भी लिख सकते हैं, वो भी लिख सकते हैं, उसमें कोई एरर नहीं दिखेगा, ये तो इसको हम पेरेंथिस के अंदर भी लिख सकते हैं। ओके, जैसे टाइप ऑफ एरे बट निकाल देता है, वो गलत है, बट वो एरर नहीं दिखाएगा वो। तो ये मतलब न्यू वाला जो ES6 है उसमें विदाउट पेरेंथिस लिख देंगे? ओके, नहीं ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है, तो टाइप ऑफ इज नाउ ए ऑपरेटर हु इज, सर एक डाउट था। हां सर, अगर आपने बताया सर एरे के अंदर, सपोज हमने पहले एक एरे को डिफाइन मतलब इंसर्ट किया था, तो फिर सर उसका टाइप ऑफ एरे आएगा कि तो भी ऑब्जेक्ट ही बताएगा? ऑब्जेक्ट ही बताएगा, एरे का टाइप हमेशा ऑब्जेक्ट ही होता है। ओके सर, अभी इसके अंदर ये एरे डिफाइन किया, इसके अंदर तुम एरे डालो स्ट्रिंग डालो कुछ भी डालो, बट इसका ये है तो अल्टीमेटली एरे। ओके सर, राइट। ओके सर, ओके, सो दैट्स इट फॉर टुडे। इसमें कोई भी डाउट हो तो मुझे बताना, और कल तो नहीं है, मंडे में थोड़ा एग्जांपल करूंगा एरिथमेटिक ऑपरेशन के ऑपरेटर के ऊपर। इसके बाद अपने जाएंगे स्कोप एंड होइस्टिंग, व्हिच इज मोस्ट इंपॉर्टेंट कांसेप्ट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कांसेप्ट इन जावास्क्रिप्ट। कैसे लोकल फंक्शन है, ब्लॉक स्कोप होता है क्या है, नेस्टेड स्कोप क्या होता है, लेक्सिकल स्कोप क्या होता है, स्कोप चेन कैसे काम करता है, फिर होइस्टिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट, राइट। इसमें लेट कॉन्स्ट बार फंक्शन एंड क्लास, उसमें कैसे फंक्शनल स्कोप एंड होइस्टिंग सपोर्ट करता है कि नहीं करता है, फंक्शनल स्कोप ब्लॉक स्कोप मल्टीपल एंड होइस्टिंग कौन क्या सपोर्ट करता है, वो मैं सब एक्सप्लेन करूंगा। यहाँ पे टेबल से भी सब कुछ सेल्फ एक्सप्लेनेटरी, मैं ये कल या मंडे को एक्सप्लेन करूंगा, इट इज मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट। अभी यहाँ तक किसी को कोई डाउट है? नो सर, आपको फिर डाउट होगा तो आई विल अपलोड द वीडियो, यू कैन इजीली